बीस के बारे में बताओ। पहली बात तुम्हें ये जाननी होगी कि 20 आदर्श नागरिक होती हैं। उनकी एक परफेक्ट सोसाइटी होती है जहाँ वो अपनी ड्यूटी करती हैं बिना सवाल किए पूरा दिन। वो भी सही ऑर्डर में बिना एक दूसरे पर चिल्लाए बात कैसे करती है? ऐसे ये तो डांस कर रही है। 20 ऐसे ही बातें करती हैं। मैं तुम्हारे लिए ट्रांसलेट करती हूँ। अरे मुझे कुछ सच में बढ़िया जोश मिला है। वाह, ये सब डांस करके? इतना ही नहीं, 20 फेरोमोन्स का इस्तेमाल करके भी बात करती हैं। इसे अलार्म स्मेल कहते हैं। ये तो केले जैसी स्मेल है। तुम्हारे लिए, 20 के लिए नहीं। इसका मतलब है भागो यहाँ से, हम मरने वाले हैं। और इन बम्स का क्या मतलब है? फिक्र मत करो, क्वीन पीस के लिए है।